हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी A14 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए आपको ना सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज ओपन होगा, इस पेज में आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जो है ना अपने फ़ोन को रीस्टार्ट ज़रूर कीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। देखिए कभी भी अगर आपका ब्लूटूथ जो है, मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है ना। अगर आपका ब्लूटूथ किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड है तो ब्लूटूथ आपको बंद रखना है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का एयरप्लेन मोड यानी कि फ्लाइट मोड, एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे आपको बंद रखना है, ठीक है ना। और अगर आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फ़ोन को हटा देना है, ठीक है ना। तो दोस्तों ये जो 2-3 सेटिंग्स मैंने आपको बताई हैं, अगर इनमें से कोई भी सेटिंग चालू रहेगी तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है ना। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको ना सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको ये सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होगा वो आपका अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना आपको अगला प्रोसेस करना ये है कि देखिए आपके मोबाइल फ़ोन को जो स्पीकर होता है ना, स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से किसी ब्रश से साफ कर लेना है। देखिए होता क्या है ना कि हमारे फ़ोन के जो स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, चिपक जाती है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है ना। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल खराब हो सकता है। तो आपको हल्के हाथों से स्पीकर को साफ करना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस करना है ये है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों फ़ोन को आपको रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ बिल्कुल नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे आपको टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है, ठीक है। तो ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।